दुबई से एक बहुत बुरी खबर आ रही है। भारत का शान तेजस फाइटर जेट दुबई एयर शो के दौरान क्रैश हो गया है। ये हादसा शुक्रवार को दुबई के अल मक्तूम एयरपोर्ट पर हुआ। टेक के तुरंत बाद ही विमान में खराबी आई और वो दुर्घटनाग्रस्त हो गया। सबसे दुखद बात यह है कि इस हादसे में हमारे जांबाज पायलट विंग कमांडर नमन स्याल शहीद हो गए। पूरा देश आज गमगीन है। देश के इस वीर सपूत को श्रद्धांजलि देने के लिए कमेंट में जय हिंद जरूर लिखें।